एसएससी और रेलवे एग्जाम के हर शिफ्ट में सिर्फ नंबर चेंज करके बार बार रिपीट होने वाला एलसीएम एचसीएफ का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तीन संख्याएं 5:4:3 के अनुपात में है और उनका एलसीएम 1480 है, तो उनका एचसीएफ ज्ञात करें। सबसे पहले तीनों संख्याओं के रेशियो का एलसीएम फाइंड करेंगे। 5:4:3 का एलसीएम हो जाएगा 5 4 जा 20 3 जा 60। इसमें एचसीएफ भी होता है, एच लिखेंगे इज इक्वल टू, क्वेश्चन में एलसीएम दिया हुआ है 1480। सिंप्लीफाई करेंगे, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, 6 से इसको डिवाइड करेंगे, 6 8 जा 48, 6 3 जा 18, 83। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ट्रिक पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।